अगर आप सिटी ट्रैफिक में फंसते हो और आपका बाइक का इंजन भी ओवरहीट होता है तो कहीं आप ये गलतियां तो नहीं कर रहे हो। पहला, अगर आपकी बाइक में लिक्विड कूल इंजन है तो कूलेंट लेवल लो होने से हीट डिसिपेशन सही से नहीं होगा और बाइक का इंजन गर्म होकर पावर लूज करेगा। साथ ही रेडिएटर क्लीन नहीं हुआ तो हीट एस्केप नहीं होगी। तो कूलेंट और रेडिएटर को चेक करो वरना इंजन की बैंड बज जाएगी। दूसरा, इंजन ऑयल सही ग्रेड का ना होने, लो लेवल होने या पुराने होने से भी ओवरहीटिंग होती है। इंजन ऑयल लुब्रिकेशन के साथ कूलिंग में भी काम आता है। तो सही टाइप और ग्रेड का इंजन ऑयल यूज करो और पुराना है तो चेंज करो और लो लेवल है तो टॉप अप। अगर आप अननेसेसरीली बाइक को रेव कर रहे हो या बाइक पे एक्स्ट्रा लोड डाल रहे हो तो भी ओवरहीटिंग पक्का है। इंजन को थोड़ा रिलैक्स रखो वरना रिपेयरिंग के चक्कर में पैसे उड़ जाएंगे। एंड लास्ट टिप, टायर में प्रॉपर एयर मेंटेन करो एंड चेन के टेंशन को भी प्रॉपरली चेक करो वरना इंजन पे लोड पड़ेगा और ओवरहीटिंग भी होगी।